हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास पोको का X5 Pro डिवाइस है जी? कैसे अगर आपके पास भी पोको का X5 Pro 5G, तो लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इस फोन को 100% फिक्स करूँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक के दौरान यहाँ पर पहली बार आए सब कर लेना। हम ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो की लेके आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गैस आपका सवाल, आपका रीजन कुछ हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारे स्पीकर में साउंड कम हो चुका है। किसी भाई का सवाल हो सकता है कि हमने को जब से अपडेट किया स्पीकर की आवाज़ कम हो गई है। किसी भाई का सवाल है हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी होगी जिसकी साउंड कम आ रहा है। किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमारा मोबाइल पानी में चुका है, स्पीकर में पानी बच चुका है, कैसे निकालें। स्पीकर के रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, आपको इस वीडियो को एंड तक पॉज करना है। सबसे पहली बात आपको जाना सेटिंग के अंदर। जैसे आप सेटिंग के अंदर आओगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा। सबसे पहली बात अवॉइड फोन। जैसे किसी भाई का सवाल सकता है कि हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही है। देखो, अपडेट करने के बाद आपके डिवाइस में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आपको सिंपली नेक्स्ट का वेट करना है। होता क्या है, पोको के डिवाइस में कभी कभी अपडेट के साथ में बग आया था, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। हो सकता है अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर का साउंड कम हो चुका हो, आ नहीं रहा हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपको सिंपली नेक्स्ट का वेट करना है। ये एक सॉफ्टवेयर होता है, सॉफ्टवेयर के साथ ही वो फिक्स कर देते हैं। देन आपको आना नीचे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसका नाम है एडिशनल सेटिंग का। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबिलिटी का। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबिलिटी पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन दिखाई देंगे। ऊपर की साइड जनरल, विजन, हियरिंग, फिजिकल। तो आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग वाले पे। जैसे आप हेयरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑडियो बैलेंस। तो आपको चेक करना है यहाँ लेफ्ट की साइड है कि राइट की साइड है। देखो, यहाँ से आप क्या कर सकते हो, एक स्पीकर को बंद भी कर सकते हो। 2 स्पीकर हैं तो कौन सा भी एक को बंद कर सकते हो। अगर एक ही स्पीकर है तो आप उसे परमानेंटली बंद कर सकते हो। अब किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारे स्पीकर में साउंड कम हो चुका है या एक स्पीकर में साउंड आने लगा है। तो आपको चेक करना कहीं आपसे दो किसी सेटिंग वगैरह तुरंत चिड़ गई, लेफ्ट या राइट हो। अगर लेफ्ट या राइट के इधर भी है तो आपको इसे बीचों बीच में डिफॉल्ट पे लगा देना है। प्रॉपर तरीके से स्पीकर में साउंड आने लगेगा। एंड किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है, फिर भी साउंड नहीं आ रहा है या कम आ रहा है। तो आपको करना क्या है, एक बार इसे लेफ्ट या राइट करने के बाद दोबारा से बीचों बीच में लगा देना है। एक बार मतलब हिला देना है इसे, ठीक है। हो सकता है साउंड कभी कभी ऑटोमेटिक रुक जाता है तो आने लगेगा। देन आपको आना बैक। अब किसी भाई का सवाल है हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी होगी जिस वजह से साउंड कम आ रहा है, या हमारा मोबाइल पानी में चुका है, पानी बच चुका है, कैसे निकाला है। तो आपको सिंपली गूगल पे जाना है, किसी भी ब्राउजर पे चले जाना एंड यहाँ पे आपको सर्च करना है सी क्लियर स्पीकर, ठीक है, CLEAR क्लियर स्पीकर। जैसे सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर। फर्स्ट नंबर पर ही आएगी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करोगे काफ़ी देख सकते हो ऐसा सिंबल्स आएगा, इसे आप ऊपर कर लेना एंड इस बटन पे आप क्लिक करोगे, काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह कुछ भी हो इसमें से निकाल कर फेंक देगा। एंड यहाँ पर आपको ऐड वगैरह दिखाई दे सकते हैं क्योंकि हम गूगल पर हैं और वेबसाइट बिल्कुल फ्री है। तो चलिए हम क्लिक करते हैं इस पर, ठीक है। तो आपने देखा होगा काफ़ी लाउड साउंड हुआ, पता नहीं साउंड आपको आया होगा कि नहीं आया होगा, बट आप जैसे इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह पानी वगैरह कुछ भी आपके स्पीकर में निकाल कर फेंक देगा। एंड जैसे ही इस पर क्लिक करोगे ये ऑन होगा, जैसे इस पर क्लिक करोगे ऑफ होगा, ठीक है। देन आपको आना है बैक। मुझे साउंड नहीं आया, मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा। देखो मैं कंट्रोल सेंटर को नीचे करता हूँ, मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है, इस चीज़ का ध्यान रखें। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक के दौरान यहाँ पर पहली बार आए सब कर लेना। थैंक यू सो मच। आज की वीडियो में बस इतना ही।